अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल आपका? ठीक ठाक है। अच्छा जी, तो अभी मैं उठ गया हूँ, तकरीबन 8:15 हो गए हैं। तो उठ के अभी फ़िलहाल दुकान पे हूँ। तो दुकान से फ्री हो के देख रहे हैं बकर साहब काफ़ी दिन हो गए हैं, पता नहीं कहाँ पे गए हुए हैं, नज़र नहीं आ रहे। उनको ढूंढते हैं आज कहाँ पे गए हुए हैं। तो कल ना बहुत सख्त धूप थी, गर्मी थी बहुत ज़्यादा कल। तो आज मौसम बहुत अच्छा बना हुआ है, हवा चल रही है, हल्की हल्की बादल बने हुए हैं। देखें बारिश होती है कि नहीं। तो वही अच्छा मौसम बना हुआ है। हाँ जी, तुम की है चलो खाओ नहीं जाए। हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई है, तो मौसम आज काफ़ी अच्छा है जी। तो अभी मैं दुकान से फ्री हो गया हूँ, बाहर निकला हूँ अभी। तो बारिश हो रही है, कभी रुक जाती कभी होने लगी है, लेकिन अब ना हो रही है बारिश सही, मतलब कि तेज़ हो गई है। बाहर आके बैठा था तो वाईफाई चलाने लगा, तो वाईफाई साहब को सिग्नल नहीं कोई नहीं है, नेट ही ख़राब हुआ रहता है 24 घंटे। अभी मैं आया हूँ अंदर, तो आके नाश्ता नुश्ता किया, तो अभी फ्री हूँ, कोई काम नहीं, तो अभी रेस्ट मारते हैं। 4 hours later. अच्छा जी, तो अभी मैं उठ गया हूँ, तकरीबन 4 बज गए हैं। तो बारिश हो रही है। ऊपर आ गई हूँ मैं, बारिश हो रही है। आगे गया तो बैल गीला हो जाए। अच्छा जी, ये चेक करें, बारिश भी हो रही है, हमारा मतलब चेक करें, पानी खराब ही हो गया है। अच्छा जी, बाहर अभी बैठे हुए हैं, 6 बज गए हैं, तो पानी बहुत ज़्यादा खड़ा हो गया है। जी मौसम बहुत ही कमाल का हुआ है, जैसा कि आपको पता है। तो जर साहब भी मिल गए हैं। जर साहब को ठंड लग रही है। जर साहब बारिश के बारे में क्या कहना चाहोगे? बारिश बहुत ज़्यादा हो गई है और पानी खड़ा हो गया हमारे मोहल्ले में। अच्छा, कल नेक्स्ट व्लॉग में आपको अपना मोहल्ला दिखाऊंगा, वो गांव मैंने आपको दिखाया था, अब अपना मोहल्ला भी दिखाऊंगा। अच्छा जी, बारिश भी डूब रही है, तकरीबन
3-4 बजे की लगी हुई, 4 बजे मैं उठा उससे पहले की लगी हुई है। व्यू चेक करेंगे। अभी मैं फ़िलहाल दुकान पे हूँ, तो अभी ठहर के जाने वाले भाई की दुकान पे। तो वीडियो पोस्ट करनी है, तकरीबन आधा घंटा लग जाता है वीडियो पोस्ट होने में भी। मौसम भी नहीं सही है, नेटवर्क भी ख़राब है, तो देखें कितनी देर लगती है। तो अगर अली भाई की दुकान बंद हुई तो फिर इधर बाहर बैठ के करनी पड़ेगी पोस्ट। तो मिलते हैं फिर सुबह नेक्स्ट वीडियो में। मौसम बहुत ख़राब है, इसलिए इस लोग कैंडी यहाँ पे कर रहा हूँ। मिलते हैं सुबह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।